तो हेलो दोस्तों, कैसे आप सभी लोग। वेलकम बैक टू अनदर गेम प्ले वीडियो। तो आज के दिन मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप कैसे अपने माइनक्राफ्ट में कैसे आप गाड़ी चला सकते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे लिख देना माइनक्राफ्ट लिखने के बाद आपके सामने कुछ ऐप आएगी, ये आपको डाउनलोड कर लेना। मैंने डाउनलोड कर लिए। तो सिंपल ही आपको इसको ओपन कर लेना। तो मैं ओपन कर लेता हूँ। तो ये ओपन होने में अच्छा आपको जो है ये नीचे वाला बटन दबा लेना जी सर्च का। तो आपको जो है ये इनमें से ये माइनक्राफ्ट ये कर देना और फिर कुछ भी नहीं और रिजल्ट में आना है और ओके फिर पापा हाथ को लैम्बोर्गिनी लिख दो। मेरा हाथ साफ नहीं है, आलू काट रही हूँ। क्या लिख दो? लैम्बोर्गिनी। ये क्या भला है यार? पापा लैम्बोर्गिनी पता नहीं है। एक गाड़ी है, गाड़ी का भी नहीं पता पापा को। तो चिपकाना तुझे बड़ा पता है, GTA 5 से वगैरह से चिपका है। नहीं जी, तो ऐसे इंग्लिश लैम्बोर्गिनी लैम्बोर्गिनी यार गड्डी में क्या लगा लंबी ये ले कि मैंने लिख तो दिया, अब क्या करना है? दो ना आगे मुझे पता है। नहीं है तो वो साइड लिखो। किसको भी शहर में नहीं पता। लैम्बोर्गिनी लिखा है ना मैंने यार। लैम्बोर के साथ आगे लैम्बोर्गिनी गिनी लिखा है ना। ये लो पता नहीं बाकी है उसका क्या करें? मैं क्या निकलता हूँ। कहाँ लिखना है? यहाँ पे ही जिसको मैंने ऊपर तो ये देखिए आपने जब लिख लिया होगा ना, आपने ये लिख लेना है। तो फिर आपको ये देखिए सारी नंबर गिनने आ गई। तो मैं ये वाली चूज़ करता हूँ। तो आपको इसको ना दोनों तो आपको इसको ना दोनों कर लेना है। और देखो ये वाला बटन नहीं था, ये वाला बटन तो ये आपको दोनों धोने के रख देना है। दूसरा तो दोनों धो गए अभी। हाँ तो ठीक है, ये जल्दी जल्दी होते इतना नहीं ना खाते। अगर आपका नेट तो स्लो है तो इतना बहुत देर भी करेंगे। तो फिर ये आपको कर लेना ओके, और ये ऐसे कर लेना है और आपको माइनक्राफ्ट ओपन कर देनी है। तो मैं ऐसे में कर लेता हूँ ओपन। कौन सा था वो वाला? वो वाला मुझे मिला नहीं है। वो वाला कैसे है? एक सेकंड। वो जो है आपको दूसरा आप ही ओपन करना था, इसलिए मैं कितना बुद्धू हूँ। ये ऊपर तो ये वाला मिल रहा है मगर ये यहाँ पे नहीं आला, पता नहीं उपाय का मैं कैसे उपाय का मुझे पता है। तो ये अगर आप भी करना चाहते हो मैंने देखा तो मैं अपने चैनल में बता दूंगा। ये ऑनलाइन ही पता नहीं क्या है। एक मिनट तेरा ये बंद तो करूँ। तो मैं अभी इसमें ही चलता हूँ। तो में तो अभी काला ही नहीं है,
तो ये ओपन करने के बाद जो है अपने ना यहाँ पे आ जाना है। ये देखिए यहाँ वाले पे, और ये इसको ओपन कर लेना है। यहाँ पे आना, देख लेना कि ओपन हो गया। ये मेरा ओपन हो गया। फिर आपको ओपन कर लेना अपना वर्ल्ड। आप न्यू वर्ल्ड भी ले सकते हैं या ये वर्ल्ड भी ले सकती है अपने वर्ल्ड में से। तो मैं तो अपने वर्ल्ड ले रहा हूँ। ये मेरा नया नया अपडेट है इसलिए। जल्दी रख तब तक के मैंने तो दोस्तों मेरा ये लगी है। तो आपको घूमना नहीं होगा, घूमना नहीं होगा। आप बोलते हैं कि चलो ढूंढते हैं, तुझे नहीं होगा। बहुत ईजी है ये। पहले जो है अपने ना सुबह कर लेने मिल जाते, तो इसलिए मैं बोलूँ कि अपने सुबह कर लेंगे। तो सो रहा हूँ, बाय। तुम्हें अच्छा पास जाके सुन। हाँ पास में सुन भी है इसलिए। सो गया। तो चलो अभी हम इधर आएंगे। आपको यहाँ पे सिर्फ लेबल ही लिख देनी है, लेबल। तो देखिए दोस्तों, आपको क्या करना है दोबारा आइए लग जाए, फिर मैं आपको बताता हूँ। तो आपके सामने ये देखिए, तो लग जा जल्दी तब तक। तो ये देखिए, तो फिर आपको यहाँ पे लिख देना है। ये देखिए मैं आपको बताता हूँ। आपने यहाँ पे आना है और यहाँ पे आके आपने ये और फिर ये कुछ कर देना है। तो ये रिसर्च ये आप ऐसे लिखेंगे तो ये आ जाएगा। आपको ये ले लेना है। तो ये जो है यहाँ पे आपने रख देना और ये आ जाएगी। आप इसमें बैठ के ये आप रह सकते हैं। तो देखिए देखो मैं रह सकते। वाह बहुत मज़ा आ रहा है चलाने में। तो हम लोग फिर से वापस आ गए। कि मैं जो है ना ऐसे करता हूँ ऐसे। ओए वाह इतना मज़ा आ रहा है चलाने में मुझे। देखिए दुम मचाले दुम मचाले दुम दुम दुम। तो दोस्तों अगर आपको नहीं ऐसे नहीं चाहिए, ऐसे नहीं। तो दोस्तों अगर आपको मुझे अच्छी लगेगी तो लाइक कीजिए और अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए। तो मैं मिलता हूँ तुमसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।